मिनी स्वराज 855 के बाद अब मैंने एक बड़े ट्रैक्टर पे भी काम स्टार्ट कर दिया है, जिसमें हम ये पावरफुल मोटर यूज कर रहे हैं और साथ ही हमने अपने RX का गियर बॉक्स भी रेडी कर लिया है। इसमें भी हम 12 वोल्ट की मोटर यूज करेंगे, लेकिन ये थोड़ी छोटी मोटर होने वाली है और आप लोग जानते हो कि ये काफी ज्यादा पावरफुल है। आप लोगों के कहने पर हम इसे मोटर ड्राइवर के थ्रू बना रहे हैं और हमारे बड़े ट्रैक्टर में 12 से 13 हजार रूपए का खर्चा आएगा, जबकि छोटे वाले में 2 से 3 हजार में ही काम चल जाएगा। और हमारा RX ट्रैक्टर चलेगा इस रिमोट कंट्रोल से और बड़ा ट्रैक्टर चलेगा इस वाले से। साथ ही हमारे कुछ ट्रैक्टर पेंडिंग में भी है, इनका भी काम बहुत जल्दी स्टार्ट होगा और अब से मैं जल्दी से जल्दी ट्रैक्टर को बनाकर लॉन्च करने वाला हूं। तो उसके लिए वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में।